जियाओ, बोलो बोलो, कुछ तो बोलो, बोलो कुछ तो बोलो, बोलो। बोलो बोलो। डांस दिखा रहा। ऐसे तो खुलेंगे इसके हाथ पैर। इसे मच्छरदानी रख देती यार, मच्छर का पता ना है चल ना? रहा। नया मच्छरदानी ले बाबूंगा से। लो जी, आगे आगे बे माता। ये मच्छरों से खेल रहा तू, हमें ही नहीं। ना कुछ तो है इसके ऊपर वैसे वाले मच्छर वाले, कहाँ है ना है मच्छर। छोटी सी मच्छरी लगाइए। ऊपर नहीं आती है लोग। अरे धागा पड़ गया शायद तो। है कैसे भैया धक्का। वो ऊपर जो धागा लग रहा छतरी जैसे खोला है। हाँ। रुक जा वो फंस रहा, एक जगह फंस रहा, इसे निकाल लो, देखो बीच में। ना अब बाबू। ठीक है भाई, मच्छरदानी के अंदर पैक। अब ठीक है, अब करता रहे खिलनड़ी आराम। अरे अरे तेरे भले में। अरे क्या हो गया भैया, हैं? क्या हो गया अभी? अरे नाड़ता ही नहीं है कोई कर रखी है अभी। अब तो खेल रहा ऐसा है, ना। खेल रहा अबे ऐसा क्या हो गया भाई? है। छींक आ गई इसे। अच्छा। छींक में कर रहा है ये काम। हाँ एक दिन हमारे बोल रहा है छींक तो आई ना। हाँ। तब ऐसे ही कर लगा है।